हेलो गाइस। आज हम आए हैं नए बाथरूम में तोड़ फोड़ करने के लिए। ये देखिए गाइस, बिल्कुल ओके बाथरूम है, एकदम नया। इसमें अभी कोई नहाया भी नहीं है। तो गाइस, इस केस में क्या होता है, ये जो बीच वाला टैब है, इसके अंदर तो पानी आ रहा है टंकी से जो रिटर्न आता है, पर ये सीट के लिए जो 2 पॉइंट दिए गए हैं उसके अंदर पानी बिल्कुल भी नहीं आ रहा। तो बंदा फ्रेश कैसे होएगा? ये सोचने वाली बात है। ये मालिक सस्ता काम करा लेते हैं। अनाड़ी प्लम्बर से काम करवा लिया था, अब पता नहीं कैसे करके चला गया। तो गाइस, आगे से जब भी किसी से काम करवाओ तो एक्सपर्ट प्लम्बर से ही काम करवाइएगा, ताकि आपका नुकसान होने से बचे। तो गाइस चलिए आपको दिखाता हूँ। ये गाइस, ये देखिए गाइस, ये एल्बो उसने ऐसे ही डाउन छोड़ रखी थी, फिटिंग करके ऊपर के पॉइंट बना के नीचे डाउन करके ऐसे ही छोड़ रखी थी। इसको मिलाना था ऐसे करके, तो ये पाइप ऐसे खींच के लाया नहीं और इसने जोड़ा भी नहीं। तो गाइस, थैंक्स गाइस, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो।